सिगरेट पीना शौक है मेरा, आदत नहीं। ये जज्बात जगाती है तभी तो पीता हूँ। आधी रात के वक्त में पागल तो नहीं, तेरी याद सताती है तभी तो पीता हूँ। इस सिगरेट में कोई फैसले तो नहीं, ये फिक्र मिटाती है तभी तो पीता हूँ। मैं जानता हूँ मुझे कुछ नहीं मिलेगा इससे, ये मेरी उम्र घटाती है तभी तो पीता हूँ। मैंने मौत से जाकर कहा कि तू थोड़े दिन टल जा। मौत ने कहा तेरी किसी को ज़रूरत नहीं, तू चला।